अगर आप भी कंस्ट्रक्शन वर्क का काम कर रहे हैं तो दीवार के बीच में जो डीपीसी रहती है इसका देना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये दीवार की मजबूती बनाए रखता है, दीवार में दरार पड़ने से रोकता है और इससे दीवार की मजबूती बनी रहती है। कम से कम दीवार में एक तो देना चाहिए, हम तो 2 देते हैं। ऐसे ही जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।